गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज चलो ये व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और होली तो आप सबने मना लिया होगा 4 मार्च का। और अगर मेरा होली का व्लॉग नहीं देखा है तो जाके जल्दी देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगी। तो चलो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर ये वीडियो अच्छा लगे, व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। गाइस अभी खाएंगे खाना जो है लिट्टी। आज लिट्टी और चना खाने का बहुत ज़्यादा मन था तो पापा से मंगवाया है वो, अभी वो खाती हूँ। और किस किस को पसंद है सुबह सुबह लिट्टी और चना खाना बताना। वैसे तो अनहेल्दी होता है पर कभी कभार खाने के लिए चलता है। तो अभी खाते हैं लिट्टी और चना। वैसे आज का मौसम अच्छा लग रहा है, हवा चल रहा है एकदम। कल रात से गाइस इतना ज़्यादा हमको सर्दी हो गया था, इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, क्योंकि गर्मी है समझ के ठंडा पानी मैंने पी लिया, इतना ज़्यादा सर्दी हो गया था बहुत। अभी भी सर्दी है। मेरा गाइस मेरा लिट्टी और अभी ये खाएंगे। और अभी 12 बज चुका है। पापा ला तो कब का दिए थे पर अभी मैं खा रही हूँ लिट्टी। तो चलो खाते हैं अब इसको। लिट्टी खा लिया गाइस, जो कि बहुत अच्छा था, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। और आज मेरा सर्दी से पूरा बुरा हाल है क्योंकि सर्दी हो गया। मेरा माथा बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, मेरा गला बैठा हुआ है और प्लस मैंने आज एक एक्सरसाइज भी कर लिया जिस वजह से मेरा पाँव भी दुख रहा है। बहुत तबीयत ख़राब लग रहा है। और आज सुबह 9 बजे मैं उठ गई थी। अभी शायद मैं सो जाऊँ क्योंकि बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब लग रहा है सर्दी की वजह से। इसलिए अभी गर्मी नहीं आया है, कोई भी ठंडा पानी मत पीना, मेरा वाला गलती मत करना, क्योंकि अभी गर्मी उतना नहीं आया है ठंडा पानी पीने वाला। इसलिए ठंडा पानी मत पीना। अभी मैंने भी नहीं पिया ठंडा पानी, मम्मी ने मना कर दिया। लिया मैंने, ब्रंच हो गया मेरा आज का, क्योंकि 12 बजे खाया था मैंने खाना। ला के तो पापा कब का रख दिए थे लिट्टी, मतलब कब का नहीं, 11:30 बजे तक लाए थे पापा। और मन ही नहीं कर रहा था, गला इतना ज़्यादा दर्द कर रहा था, इस वजह से मन ही नहीं कर रहा था। पर अब खा लिया मैंने। गाइस अभी हमको बहुत ही ज़्यादा भूख लग रहा है क्योंकि सो के उठ चुकी हुआ है और भूख लग रहा है। इस वजह से अभी खाएंगे मैगी। मम्मी बना रही है पनीर चिली मैगी। उसका रेसिपी भी मैं आज डाल दूँगी अपने वीडियो में, तो देख लेना। उतना प्रॉपर तो नहीं डालूँगी, थोड़ा थोड़ा डाल दूँगी, देख लेना। तो खाते हैं पनीर चिली मैगी। हो गया और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब इसको डालेगी मम्मी प्लेट में, जो कि गर्म है, देख के डालेगी प्लेट में। गाइस हमारा पनीर चिली मैगी जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। अब इसको खा के देखते हैं कि खाने में कैसा है। बहुत अच्छा। ज़रूर ट्राई करना गाइस घर पे पनीर चिली मैगी, बहुत अच्छा लगेगा।
व्लॉग अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। और पनीर चिली मैगी को एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा मैगी लगता है, बाकी आपका मन। तो मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए टेक केयर एंड बाय बाय। और हाँ, मेरा होली व्लॉग ज़रूर देखना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छा व्लॉग है। तो जाओ वो इस वीडियो के बाद वही व्लॉग देखो।